तो आज मैं फिर से आ गया हूँ यार। मेरा आँखों ऐसे ही हो जाते, तो इसको लेकर पेपर, ब्लैक चार्ट, कार्डबोर्ड पेपर क्लास, इससे आज हम एक मिनी गन बनाने वाले, वो भी बहुत इजी, इतना इजी क्या ही बोलूं। और मोबाइल को रखने के लिए मैंने लिया है ये मेरे स्टैंड है, ये रहा रखिए। और मैं अपनी बिस्तर पर बैठा हुआ हूँ, ऊपर दे देखिए। क्या ये लोग हमेशा गाड़ी चलाते हैं क्या? मेरा दिमाग खराब कर दिया यार। मुझे वीडियो बनाना दो, गाड़ी चलाओ कम। अच्छा, तो ये लोग गाड़ी बंद कर दी। वाह, मेरा मतलब यार मैं बोला और बंद कर दिया। ठीक है, कोई बात नहीं। इससे ये हम बनाएंगे, इससे हम मिनी गन बनाएंगे। कैसे? अभी देखो, अपने इस जगह पर देके हाथ, इस जगह पर ऐसे ऐसे पकड़िए, अब ऐसे करके घुमाइए। यार थोड़ा सा कमी है, ऐसे करके घुमाइए, ऐसे कर, फिर अपनी उंगली से ऐसे करके निकाल दीजिए। फिर अब इसको देखो, यहाँ से जो ये है ना, इसको यहाँ पर घुसा दो। घुसा दिया और को बन गया। ऐसे करके अगर आपको गन को थोड़ा सा बड़ा करना है कर सकते हैं। ये और ऐसे करके उठाओ उठाओ उठाओ। ये थोड़ा सा, ये वाला छोटा हो गया और ये वाला बड़ा हो गया, कुछ और ही हो रहा है। तो आज मैंने वंडर मुन्ना का एक कमेंट किया था। अगर आपको पता है कि वंडर मुन्ना बंगाली है, तो ये बात सुन के आपको हैरानी नहीं होगी कि मैं भी बंगाली हूँ। मैं पहले चंदन नगर में रहता था, उसके बाद मैं आसाम में आ गया। फिर मुझे आसाम के लोगों को देख के और मेरे पापा ने भी यहाँ पर आके भाषा सीखी। पापा की भाषा सुन के मुझे अब हिंदी आया। मतलब मैं 5 साल, जब मेरा 5 साल था तब मैं यहाँ पर, और अब मेरे 8 साल है, मतलब 3 साल रहा मैं यहाँ पर। वाह। और मैं कुछ दिनों में अपनी माँ के घर जाता था, और मेरे वहाँ पर बहुत सी भाई है, मजाक कर रहा था, एक ही भाई है और 2 दीदी हैं। वो सब छोड़ो, अभी मैं बताता कि मैं बंगाली हूँ, उसकी वजह से मैं बंगाली बोल सकता। अगर मैं अभी बंगाली बोलता, अगर आपको समझ ना आए, मैं आपको बताता। और हिंदी मैंने इससे भी सीखी है, डुओलिंगो का स्पेलिंग मैं आपको बता देता हूँ। DUOLINGO, डुओलिंगो। इस ऐप में फ्रेंच, उसके बाद चाइनीज, जापानीज, इंडिया मतलब हिंदुस्तानी वाला, मतलब हमारा हिंदी, उसके बाद इंग्लिश से शुरू करके बंगाली है। मतलब बंगाली तो मैं जानता हूँ, इसलिए मतलब बहुत सी भाषाएं वहाँ पर, करीब 40 से ज़्यादा भाषाएं मुझे लगता है। मैंने गिना नहीं था, बोल दिया, ठीक है, सॉरी। 40 से ज़्यादा हो सकते या फिर कम, ठीक है। बहुत सारी भाषा है उसमें। मैं यहाँ पर आके थोड़े से हिंदी तो बोलते हैं लोग, इसलिए हिंदी सीख लिया और मुझे आ गया हिंदी। अभी मोबाइल तो नहीं ले सकता, क्योंकि मोबाइल से तो मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ। अभी मैं इसको फिर से बनाता हूँ, बातें कम करके। वीडियो बहुत ही कम शॉर्ट हो रही है, ज़्यादा शॉर्ट नहीं हो रही, ठीक है। जरा कर दिया अभी वाली, ये वाली 3 अभी देखो, यहाँ पर घुसा दिया। रुको, घुसाने में सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है। घुसा दिया, घुस गया, घुस जा। अरे यार, ये घुसता क्यों नहीं? फट गया, क्या करूँ यार। फिर भी मैं कुछ भी करके तो घुसा देता।
आपको मुझे थोड़ा सा वीडियो पॉज करना पड़ेगा क्योंकि गाड़ी चल रही है और मेरी ये तो खराब हो ही गई, फिर भी मैं ठीक किया था। तो मुझे 1 मिनट का समय है, मैं अभी पॉज करता हूँ। तो दोस्तों हो गया मेरा, ये देखिए मैंने इसको थोड़ा सा ऐसे करके एक सिंह की तरह बना दिया, ये देखो। और इस जगह पर मैंने बना दिया। अब मैं ढाई करके सबको मार। तो आपको कैसी लगी ये मिनी गन? मुझे तो बहुत अच्छी लगी। बस आपको एक ब्लैक कलर की ऐसे चार्ट पेपर चाहिए क्योंकि पिस्तौल ब्लैक पेपर मतलब ब्लैक कलर की होती है। मैंने इसके पिस्तौल बनाए। आपकी ये रिवॉल्वर भी लग रही होगी, तो ये उन दोनों का मिक्सचर है। तो आज की वीडियो कैसी लगी आपको? और वंडर मुन्ना मैं बता रहा हूँ कि मैंने आज तुम्हें कमेंट किया था कि वो वाला, तो वो कमेंट ज़रूर पढ़ना। और ये है मेरी वीडियो, मतलब मेरी कितनी वीडियो है मैं आपको बता रहा हूँ। करीब 8 से 9, करीब 8 से 9, ठीक है। वो वाला एक वीडियो नहीं। और वंडर मुन्ना कैसे पहुंचेगा मेरे चैनल का, ये तो मुझे पता नहीं। मेरे चैनल का नाम मिली चौधरी है और ऐसे बहुत से चैनल है और उसमें एक वीडियो दिया है उस चैनल का भी, वो गोल वाला ग्रीनी है, इसलिए मेरे चैनल को ढूंढना बहुत ही मुश्किल होता है। तो मैं आपको बता दूं, मेरे चैनल के जितने भी वीडियोस है उसके नाम मैं आपको बता दूंगा। आपको तो 2-3 तो याद ही हो गए, जैसे श्रेयांदा डांसर बेबी जब मैं छोटा था, और ग्रीन स्पाइनोसॉरस वर्सेस माजुंगासॉरस, क्या था? हाँ ऐसे ही कुछ था, हाँ यही था। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी तो मुझे ज़रूर बताना। और आपने तो मेरी वो वाले वीडियो पढ़ाई होगा जहाँ पर मैंने बोला था माई विश 100 सब्सक्राइबर्स। तो अभी March 3 है, तो मार्च के एंड तक तो मुझे पता है कि आप लोग कर ही दोगे, और नहीं कर पाए तो कोई भी बात नहीं, लेकिन जिस भी एंड में कर दोगे उस दिन मैं आपको स्पेशल वीडियो दूंगा ही दूंगा, या फिर एंड पे नहीं, मीडियम या फिर फर्स्ट पे तो भी मैं दूंगा, अगर आप 100 के सब्सक्राइबर्स कर सकते हैं। और मुझे अभी भी पता है कि वो स्पेशल वीडियो में क्या देने वाला हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं। और सॉरी फॉर उस दिन मैंने दिया ही नहीं कल को बोल के, तो सोचा कि मैं तो भूल ही गया था। और क्यों भूल गया? क्योंकि माँ ने मुझे फ़ोन ही नहीं दिया पकड़ने, और मुझे वीडियो तो और ही नहीं। उस टाइम माँ सो रही थी जब मैं मतलब सुबह में जो बोला था माय ड्रीम 100 सब्सक्राइबर, उसके बाद जो वीडियो था उसमें मैंने बोला जो गेम खेला, उस समय माँ मेरे पास ही सो रही थी इसलिए मैं बच गया यार। और उस टाइम सुबह वो March 2 था या फिर 1 हाँ, उस टाइम तो क्या महाशिवरात्रि, मुझे लगता है कैलेंडर को देख के बोलना पड़ेगा, याद नहीं आ रहा है, पता नहीं क्या था, महाशिवरात्रि ऐसा कुछ था, ठीक है। उस टाइम माँ पूजा दे रही थी और मैं एकदम दरवाजा को बंद करके दरवाजे के पीछे सुन रहा था कि कुछ माँ आ तो नहीं रहे, और बैठ के वीडियो बना दिया। और वो शॉर्ट वीडियो थी इसलिए ज़्यादा वायरल हो रही थी यूट्यूब पे। शॉर्ट वीडियो देखो, किसी की वीडियो यहाँ पर ऐसे करके शॉर्ट होता है, शॉर्ट वीडियो वाला तो शॉर्ट वीडियो था, तो ये वाला तो शॉर्ट वीडियो नहीं। बस इतने थोड़ा सा गन बनाने के लिए या 9 मिनट लग गए, वैसे मैं बक क्यों करा। अच्छा तो वीडियो यहाँ पर ही एंड करता हूँ, तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।